आज हम बना रहे हैं वाइट कढ़ाई। वाइट कढ़ाई के लिए 1 kg चिकन, ग्रीन कढ़ाई मसाला, ब्लू बैंड, जीरा पाउडर, लहसुन, अदरक और वाइट पेपर। अब कढ़ाई में 1 कप ऑयल ऐड करें, उसमें चिकन ऐड करके उसे अच्छी तरह फ्राई करें। अब चिकन में नमक ऐड करें और उसे फिर अच्छी तरह फ्राई होने के लिए रख दें। अब इसमें पिसी हुई अदरक ऐड करें। अदरक ऐड करने के बाद अब इसमें जीरा पाउडर, अब इसमें हरी मिर्च को साइड में फ्राई होने के लिए रख दें और उसके बाद वाइट पेपर ऐड करें। चिकन अब फुल फ्राई हो चुकी है। अब इसमें क्रीम ऐड करें। हरी मिर्च को थोड़ा फ्राई होने के बाद निकाल लिया था। अब उसे एंड में फिर ऐड करें। हरी मिर्च ऐड करने के बाद इसके ऊपर ब्लू बैंड खोल कर रख दें जब तक वो मेल्ट ना हो जाए। अब हमारी मज़ेदार वाइट कढ़ाई तैयार है। थैंक्स फॉर वॉचिंग अस। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।